जोजे A6000Z2 मॉडल का एरर 14 आ रहा है। इसका सॉल्यूशन लेके आ गए हम लोग। ये देखिए एरर 14 आ रहा है, देखिए सॉल्यूशन हो गया और आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। ये देखिए मोटर चल रहा है, मोटर रेडी हो गया है पूरा। तो इसी तरह किसी भी कंपनी का कोई भी मॉडल का बोर्ड, मशीन या बोर्ड कोई भी हो, प्रॉब्लम हो, आप हम लोगों का बस लेकर आइए हावड़ा बांकड़ा में, या तो स्क्रीन पे जो नंबर है उससे आप बात कर सकते हो। हम लोग का एकदम जेन्युइन रेट होगा, व्यूअर्स के लिए और भी जेन्युइन रेट होगा।